जापान पश्चिम केन्द्रीय अंचल में शक्तिशाली भूकंप झटका रिक्टर स्केल रे तीव्रता 7.4 भूकंप पर सुनामी अलर्ट जारी 5 मीटर उच्चरे सुनामी आसवा नहीं पाणीपाग विभाग अलर्ट। जापान में भूकंप पर अलर्ट मोड रे भारत सुनामी प्रभावित अंचल में रोकवा प्रवासी भारतीयों कंट्रोल रूम खोलिला भारतीय दूतावास हेल्पलाइन नंबर और मेल आईडी सह ट्वीट जारी कला प्रेस रिलीज। लोहित सागर में अस्थिरता अमेरिका नौसेना और हाउती विद्रोही मध्य मुहांमुही स्थिति 3टी बोट बुड़ीबा सह 10 हाउती विद्रोही मृत्यु होइतिबा सूचना। इसरोर ऐतिहासिक मिशन श्रीहरिकोटार उत्क्षेपण है एक्सपोसाट सैटेलाइट ब्लैक होल और न्यूट्रन संपर्क में तथ्य संग्रह करिब एई सैटेलाइट। भुवनेश्वर त्रिशूलिया मेट्रो ट्रेन प्रकल्पर भित्तिप्रस्तर स्थापन त्रिशूलिया रतागढ़ में शिलान्यास कले मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक 4 वर्ष भितर सरिब मेट्रो प्रकल्प काम पर नेताजी बस टर्मिनाल जाए हेब संप्रसारित। 6 वर्ष पर बीजेडी को फेरिले दामोदर राउत नुआ वर्ष में बहिष्कार आदेश हटाइले दलर सुप्रीमो नवीन पट्टनायक विज्ञप्ति प्रकाश सह पुणी थे बीजेडी प्राथमिक सदस्य हेले वेटरान राजनेता। नुआ वर्ष में पुरी श्रीमंदिर में नुआ नियम शालीनता पोशाक पिंधि मंदिर में प्रवेश करने को भक्तों को निर्देश लक्षाधिक भक्त वर्ष आरंभ में कले जगा दर्शन। जानुआरी 4 रु चिलिकार शीतकालीन पक्षी गणना 5टी जोन रे 21 टीम नियोजित एथिपाई 3 तारिख में गणनाकारी को प्रशिक्षण देव वन विभाग। नुआ वर्षर आरंभ है श्रीजीऊ रथयात्रा प्रक्रिया महाप्रभु आशीर्वाद नहीं रथकाठ चिन्हट पर नयगढ़ बाहर स्वतंत्र टीम 3 रथ निर्माण पर आसब 865 काठ। दिनिकिया क्रिकेट संन्यास नेले ऑस्ट्रेलिया क्रिकेटर डेविड वार्नर पूर्वर टेस्ट क्रिकेट अवसर घोषणा करथिले। वार्नर मोट 161 दिनिकिया मैच खेली 22 शतक सह करथिले 6932 रन।